नमस्ते दोस्तों, अभी फार्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कौन से वो 5 कारण हैं जिसके कारण 90% गॉट फार्मर्स इस गॉट फार्मिंग बिजनेस को बीच में ही बंद कर देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, तो पहला कारण है यूट्यूब वीडियोस। एक आम आदमी यूट्यूब पे कुछ वीडियोस देखकर लाखों की कमाई ऐसा कुछ सपना लेकर इस बिजनेस को करने का सुनिश्चित करते हैं, मगर उन्हें ना तो इसकी कोई जानकारी रहती है और ना ही कोई प्रैक्टिकल नॉलेज, और वो बगैर कुछ सोचे समझे लाखों रुपए कमाने का अरमान दिल में लिए इस बिजनेस को स्टार्ट कर देता है। और कुछ ही समय जाने के बाद उसे पता चलता है कि वो जितना आसान इस बिजनेस को सोचा था उतना आसान नहीं है, और वो तंग आकर हार कर इस बिजनेस को बंद कर देता है। दूसरा कारण है कि जब भी कोई इंसान इस बिजनेस को करने का सोचता है तो पहले ही वो कागज कलम लेकर बैठ जाता है और वो हिसाब लगाता है कि 100 बकरियां पालने से उसे लगभग 400 बच्चे मिलेंगे साल में, और एक बच्चे की कीमत अगर 5,000 रुपये होगी तो लगभग 15 से 20 लाख रुपए वो आराम से इनकम कर सकता है साल भर में। यानी उसके हिसाब से लाख 1.5 लाख रुपए का महीना कमाना एक आम बात है। और जब वो इस बिजनेस में प्रैक्टिकली उतरता है तो उसे पता चलता है कि कागज कलम का हिसाब और प्रैक्टिकल हिसाब में जमीन और आसमान से भी ज्यादा फर्क है, और वो दिल ही दिल में घुटने लगता है और लास्ट में तंग आकर हार कर इस बिजनेस को बंद कर देता है। तीसरा कारण है ब्रीड। एक आम फार्मर जब भी इस बिजनेस को स्टार्ट करने का सोचता है तो वो एक अच्छा ब्रीड जैसे कि जमुना पड़ी, तोता पड़ी, बीटल, इस टाइप के नस्ल से इस बिजनेस को स्टार्ट करने का सोचते हैं, मगर आमतौर पे उसे आसानी से भी ये ब्रीड नहीं मिल पाता है। और अगर किसी फार्मर के पास ये मिल भी जाए तो याद रखिए वो अपना जो मेन ब्रीड है वो आपको नहीं देता है, भले आप उसको उसकी दुगनी कीमत भी दे दो। तो एक सही ब्रीड ना तो आपको फार्म से मिलता है, और जब उसे किसी फार्म से ये ब्रीड नहीं मिल पाता है तो वो लोकल मार्केट से कोई भी ब्रीड उठा के इस बिजनेस को स्टार्ट कर बैठता है। मगर याद रखिए कि जो ब्रीड मार्केट में खुलेआम बिकता है वो किसी काम का नहीं, वो सिर्फ एक ही काम में लगता है, वो है मीट पर्पस में। मगर हमारे नए फार्मर्स उसी ब्रीड को उठाकर अपने फार्म को स्टार्ट कर बैठते हैं, जिसके कारण कुछ बीमारियों से मर जाते हैं और कुछ प्रोडक्शन सही से नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण भी उन्हें काफी नुकसान होता है और उन्हें यह बिजनेस बंद करना पड़ता है। चौथा कारण है फीड। दोस्तों, हमारे फार्म में 70 to 80% खर्च फीड पे ही आता है, मगर एक होशियार फार्मर जो ओवर स्मार्ट है वो सोचता है कि वो कुछ भी खिलाएगा तो उसका फार्म चलता रहेगा, जैसे कि खल्ली, चोकर, चुन्नी, भूसी, मक्का, गेहूं, कुछ भी जो उसके दिल में आता है। उसकी अपनी एक रेसिपी होती है, वो उसी रेसिपी को खिलाकर इस बिजनेस से प्रॉफिट लेना चाहता है। मगर दोस्तों याद रखिए, जब भी आप प्रोफेशनली कोई बिजनेस कर रहे हैं, कोई फार्मिंग कर रहे हैं, तो याद रखिए कि सही फीड इस्तेमाल करना अनिवार्य है, क्योंकि फीड ही एक ऐसा चीज है जिसमें सबसे ज्यादा खर्च होता है और उसी में सारे वो इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि आपके बकरी के लिए जरूरी है। तो आप अपने हिसाब से कुछ भी खिलाओगे तो आपको अपने आशा अनुरूप प्रॉफिट कभी नहीं मिल पाएगा इस बिजनेस से। और पांचवा और सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है वो है कि एक आम फार्मर इन चारों पिछले कारणों को मिलाकर जो बात है वो है यूट्यूब वीडियोस देखने के बाद वो लाखों कमाने की सपना देखता है और वो मान लेता है कि वो लगभग महीने का लाख रुपए, 50,000 रुपए आराम से कमा लेगा। मगर जब वो बिजनेस को स्टार्ट करता है तो उसे पता चलता है, या फिर आपको भी ये पता होना चाहिए कि अगर आप सही गाइडलाइन मानकर चलो तब भी आपको इस बिजनेस से मेन प्रॉफिट लेने के लिए साल, 1.5 साल, 2 साल तक आपको इंतजार करना पड़ सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको एक भी रुपए बीच में इनकम नहीं होगी, 2-4-5,000 रुपए का इनकम होता रहेगा, लेकिन जिसे हम प्रॉफिट कहते हैं उसे कमाने के लिए आपको 1.5-2 साल लग जाएंगे। और अगर आपने सही गाइडलाइन नहीं माना तो ये प्रॉफिट कमाने में आपको लगभग 3 से 5 साल तक भी लग सकता है। और यही सबसे बड़ा गलती कर बैठते हैं हमारे नए फार्मर्स।
वे लोग 2-3 महीने की बैकअप लेकर चलते हैं, जबकि आगे चलकर उन्हें साल भर का मिनिमम बैकअप चाहिए होता है और वे लोग इस बिजनेस को बैकअप के बगैर नहीं चला पाते हैं और लास्ट में तंग आकर इस बिजनेस को बंद कर देते हैं, जिसके कारण भी उन्हें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। तो दोस्तों, एक बार मैं अपनी बात को फिर दोहरा दूं। पहला है, यूट्यूब वीडियोस देखकर इस बिजनेस को ना करें। दूसरा है कि आप कागज कलम का हिसाब से फार्मिंग को कभी भी बराबरी ना करें। तीसरा कारण है, एक सही ब्रीड चुनिए जो आसानी से मिल जाए और कम कीमत पे। चौथा है, सही फीड का इस्तेमाल कीजिए अपने फार्म में। और पांचवा है कि आप 1 साल का बैकअप अपने फार्मिंग बिजनेस के लिए अपने साथ लेकर चलें, क्योंकि कब क्या होगा इसकी जानकारी आपको नहीं है, क्योंकि आपको इसकी प्रैक्टिकल ज़्यादा जानकारी नहीं है, जिसके कारण लगभग आपको 1 साल का बैकअप तो लेकर चलना ही चाहिए इस बिजनेस में। तो दोस्तों, जितना मुझे पता था मैंने आपसे शेयर किया। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।